Hello guys, welcome to all of you on my YouTube channel TRSS Vision. In the last class, we have discussed that how the wasteland has been divided into five parts, and these five parts are first burial of the dead, and it is followed by the second part, that is a game of chess, and the third part of this poem is the fire sermon, and fourth part of the poem is a death by water, and finally what the thunder said. And I told you that Tiresias is the protagonist of this poem, and he is the person who is telling his own experiences and what actually he is saying in the England. And in addition to it, he is a person who is telling all his experiences in stream of consciousness technique. Remember what? Stream of consciousness technique. He is working as a bridge. Bridge among what? He is working a bridge among the four wastelands that have been depicted in the poem by Eliot. These are the wastelands of Oedipus the king. These are the wasteland of Thisar king. And third, it is a wasteland of, you know, that has been mentioned in the Old Testament of Bible. And finally, this is the wasteland of modern England, where, you know, the First World War has brought a chaotic situation in the life of every individual. Tiresias has the experience of both being a male and female. He is the person who has no eyes, but he has been endowed with a prophetic vision by Zeus God, and he can see and perceive everything. And now I am going to start the poem. And now see that how T.S. Eliot begins with the poem with the lines that April is the cruelest month, breeding lilacs out of the dead land. Yes, so see the text. Let's discuss something about the epigraph of this poem. I told you already in my previous lecture that what actually the epigraph means. Yani ki is epigraph ka matlab kya hai? कहां से आता है ये सेट्रिकॉन? मैंने आपको बताया है इसकी स्पेलिंग, थोड़ा सा आप चेक कर सकते हैं सेट्रिकॉन, और इसके राइटर कौन है? पेट्रोनियस, और ये एक लैटिन फिक्शन है. इट इज अ लैटिन फिक्शन, राइट? इट इज अ लैटिन फिक्शन वेयर देयर इज अ कैरेक्टर सिबिल. सिबिल, और सिबिल को अपोलो ने आशीर्वाद दिया है. ही हैज ब्लेस्ड हर, यू नो, टू बी इमर्टल. लेकिन अब ये इमोर्टेलिटी जो है वो सिबिल को रास नहीं आ रही है, बिकॉज सी हैज लिव्ड हर यूथ एंड नाउ सी इज इन हर ओल्ड एज, एंड दिस ओल्ड एज, यू नो, हैज ब्रॉट सच काइंड ऑफ पेन एंड यू नो अदर प्रॉब्लम्स इन हर लाइफ दैट सी वांट्स टू डाई. उसकी सिचुएशन वेस्टलैंड जैसी हो गई है, वेस्टलैंड के लोगों जैसी हो गई है. उसके लिए उस सोसाइटी में रहना, आप एक बूढ़ी महिला के तौर पर, और वो भी अमर, जहां पर उसे सिविल हैव टू सफर फ्रॉम मेनी प्रॉब्लम्स लाइक गॉन्ट, लाइक अदर डिजीजेस, बट सी इज इमर्टल एंड दैट्स व्हाई यू नो सी कांट डू एनीथिंग. सी इज यू नो इमेजिनिंग हर डेथ लाइक अ बून फॉर हर, यानी उसकी जो मौत है वो क्या रहेगा, उसके लिए वरदान के तरीके से साबित होगा. But she is not going to get that. And this is the situation of the wastelanders. In England or in any other country where there is a situation that is not good for human beings. तो समस्याएं जहां पर हैं उसको endure करना जिसके बस की बात नहीं है. तो modern wasteland जो England का है, वहां पर क्या हो रहा है? वहां पर इंसानों की हालत वैसी ही है. वो अमर हैं, अमर हैं किस एक पर्टिकुलर सिचुएशन में, और वो सिचुएशन कौन सी है कि ऐसी बुरी स्थिति हो गई है आसपास की, ईश्वर का अस्तित्व ही नहीं है. 1859 ओरिजिन ऑफ स्पेसीज, विच टोल्ड यू दैट वी हैव नॉट बीन मेड बाय गॉड, बट वी आर एक्चुअली द आउटकम ऑफ ग्रेजुअल इवोल्यूशन, यानी हमारा क्रमिक विकास हुआ है, हमें कोई ईश्वर ने नहीं बनाया है. अब इस सिचुएशन में रहना क्या है इंसान के लिए? गॉड का कोई एग्जिस्टेंस नहीं, चलो मार धाड़ करते हैं जितना मन करे. जो जो ठीक है थियरीज इस्तेमाल की जाती हैं फर्स्ट वर्ल्ड वॉर में लड़ने के लिए, यू नो,
they never had been adopted in warfare. मैं आपको कई बार बता चुका हूं, I taught you a poem, Dulce et Decorum Est Pro Patria Mori, where you see that a soldier, you know, जहां पर क्या हुआ उसके साथ में, उसके बॉडी में गैस एंटर कर गई है और उसकी हालत एक पानी की तरीके से होगी जिसमें चूने को डाल दिया जाए, उबल रहा है उसका शरीर, ब्लड गार्गल से आ रहा वापस, ठीक है, कहां से, मुंह से वापस आ रहा है ब्लड गार्गल के जैसा। तो यहां पे जो सिबिल की हालत थी, जैसे वो वहां पे रह नहीं पा रही थी, उसी तरीके से हम ह्यूमन बींग्स की हालत हो गई है। यहां पर नहीं, इंग्लैंड की बात कर रहा हूं, और यहां पर भी ऐसे ही है। तो वो क्या है, They are, you know, now team to suffer all the pain and sufferings like Sibyl. तो यहां पर इन लाइनों का मतलब कल मैंने आपको बताया भी था, आज भी बता देता हूं कि कुछ बच्चे हैं और वो खेल रहे हैं और सिबिल पिंजड़े में कैद है, और क्या होता है, अपोलो ने मना कर दिया है उसको, अपोलो ने उसको अमर होने का वरदान दिया था और अब उसे वो डेथ देने से मना कर रहे हैं। तो एक केज में है पिंजड़े में, और बच्चे जो है वो उससे पूछते हैं, सिबिल व्हाट डू वांट, तुम चाहती क्या हो, एंड सिबिल सेज, सिबिल रिप्लाइज दैट सी नीड्स डेथ, उसे मौत चाहिए, बिकॉज अगर मौत आ जाती है तो क्या होगा, ये उसके लिए एक वरदान जैसा होता है, वरदान जैसा होगा। कोई शायरी सी है मेरे ख्याल से, मुझे याद नहीं आ रही अभी, तो जिंदगी तो दर्द देती है, मौत तो कुछ ऐसे करके, मुझे याद नहीं, आप लोगों को पता होगा तो आप लोग कमेंट बॉक्स में लिखिएगा या गूगल कर लीजिएगा, आजकल तो सब कुछ अवेलेबल है वहां पर। अब यहां पे देखिए, तो ये जो चीजें हैं, ये जो लाइंस हैं, दे आर द एपिग्राफ ऑफ द वेस्टलैंड, एंड इफ समबडी आस्क यू दैट फ्रॉम वेयर द एपिग्राफ ऑफ दिस पोयम हैज बीन टेकन, सो दिस इज द आंसर ऑफ इट, दैट फ्रॉम वेयर, एंड दिस इज द राइटर who from where you know this epigraph has been taken, and this relates the similarity between the modern wastelanders and whom at with whom and with Sibyl, sabki dono ki situation saman hi hai, aise samaj mein aise situation mein sab koi rehna nahi chahte hain, lekin ab kya hai, majboori mein hame rehna hi padega। And now for Ezra Pound, and I told you already that this poem is dedicated to Ezra Pound, राइट, टू इज़रा पाउंड, यानी इज़रा पाउंड को ये पोयम डेडिकेट की गई है, एंड ही इज अ पर्सन हु सजेस्टेड अ लॉट एलियट अबाउट दिस पोयम, एंड ही इज अ पर्सन बिहाइंड द रिडक्शन ऑफ डेथ बाय वाटर सेक्शन। वो इतना छोटा सा हो गया किसकी वजह से, ये है रीजन, इज़रा पाउंड, इतना सब काटने कीटने के बाद वो 434 पोयम की लाइन की पोयम होती है। इसके अलावा वो अपने आप में क्या है, वो अपने आप में एक एपिक है ये पोयम, क्योंकि बहुत सारे एल्यूजंस को आप इमेजिन नहीं कर सकते हैं, उतनी ज्यादा चीजों को एलियट ने इस्तेमाल किया। एंड रिमेंबर व्हाट एलियट सेड, ही सेड इन वेस्टलैंड इवन आई डोंट नो, आई एम नॉट बोदरिंग वेदर आई नो व्हाट आई एम टेलिंग, यानी कि मैं जो बता रहा हूं उसके बारे में मुझे खुद भी फर्क नहीं पड़ता कि मैं जानता हूं कि नहीं जानता हूं। सो दैट इज द कॉम्प्लेक्सिटी एंड ऑब्स्क्योरिटी ऑफ द नो मॉडर्न पोयम्स, this is the characteristic of Eliot's his own theory, Eliot's own theory about the poems, and what he said that there must be theory of objectivity, situation of objectivity in literature, aur wahan par unhone kaise bataya, ek chemical reaction ke jariye bataya ki poetry jo hoti hai wo ek objective poetry honi chahiye, insaan ki khud ki personal feelings aur emotions wahan par नहीं होने चाहिए। अब आप सोच सकते हैं कि दिस पोयम वॉज रिटन व्हेन एलियट वॉज, यू नो, एलियट सफर्ड फ्रॉम अ नर्वस ब्रेकडाउन, लेकिन वो नर्वस ब्रेकडाउन का यहां पर कहीं भी कोई एक जिक्र नहीं है, इस पोयम में कोई भी पेन की बातें नहीं है। हां, जो पेन है वो एलियट का जो पेन है, एलियट गेट्स एन ऑब्जेक्टिव कोरिलेटिव इन द फॉर्म ऑफ टारेसियस, हु टेल्स दैट व्हाट एक्चुअली द सिचुएशन इज ऑफ दिस वेस्टलैंड, जहां पर लोग क्या ईश्वर है ही नहीं, अगर कहीं अच्छाई भी दिख रही है तो इट ऑल्सो गिव्स अ नेगेटिव मैसेज, ये क्या दे रही, नकारात्मक मैसेज दे रही है, नकारात्मक संदेश दे रही है। तो आइए बढ़ते हैं टेक्स्ट में, देखते क्या है।
So let's begin the section burial of the dead. And I have told you that what actually is the meaning of the burial of the dead. Burial of the dead का मतलब क्या है? और burial of the dead का मतलब मैंने आपको बताया है कि Greek mythology में उनके जो god हैं, किसका नाम है? Dionysus जो god हैं, ठीक है? वो symbol है किसके? God of fertility. God of fertility. और किसी की death होने पर वहां पर क्या करते थे? कि डेड बॉडी के साथ में एक पेड़ को भी लगाया जाता था और पेड़ जैसे ऊपर आता था तो वो एक स्पिरिचुअल रीबर्थ की तरफ इंडिकेट करता था. इंसान का एक आध्यात्मिक रीबर्थ हो रहा है और यहां पर यही चीजें हमको लास्ट में देखने के लिए मिलेंगी जब स्टेटसन नाम का एक आदमी मिलता है और क्या होता है उससे टायरेसियस बुला करके पूछता है कि ये बताइए कि आपने जो लाशें डेड बॉडीज जो दफनाई थी उनका क्या हुआ. ठीक है, अब यहां पे देखिए सबसे पहली लाइन है अप्रैल इज द क्रूलेस्ट मंथ ब्रीडिंग लिलाक्स आउट ऑफ द डेड लैंड मिक्सिंग मेमोरी एंड डिजायर स्टिरिंग डल रूट्स विद स्प्रिंग रेन सी देयर यू विल गेट अ कॉन्ट्राडिक्शन बिटवीन एलियट एंड चौसर. इन लाइन में क्या है? एलियट और चौसर का एक कॉन्ट्राडिक्शन है. मैंने वो लाइन लिखी हुई है, आप देख सकते हैं यहां पर. देखिए चौसर का प्रोलॉग टू द कैंटरबरी टेल्स. प्रोलॉग की पहली लाइनें क्या है? वॉट दैट अप्रिल, आर्काइक लैंग्वेज है आप समझ सकते हैं, वॉट दैट अप्रिल विथ हिज सावर्स. ठीक है, यानी कि ये जो अप्रिल है उसने अपनी सावर से बौछार से क्या किया है? The drought of March, यानी मार्च का जो सूखा है, had passed to the root, sorry, had sour's root. यहाँ पे ये लाइन sour's root है, कह रहा है with his sour's root, यानी यहाँ पे उसने अपनी बौछार से जड़ों में क्या किया है? The drought of March had passed to the root, यानी ये जो drought सूखा है मार्च का वो कहाँ पहुंच गया है? To the roots, जड़ों में, और उसको इसने पर्स यानी कि पहुंच गया अंदर तक. ठीक है, चीर दिया है, पियर्स वर्ड है. एंड बाथ्ड एवरी वाइन, और हर लताओं को इसने क्या किया है? नहला दिया है इन सच लीकर. ठीक है, ऐसे जो है लीकर में, लीकर मतलब यहां पे शराब की बातें नहीं है, तो आप फालतू का इंटॉक्सिकेशन नहीं होना चाहिए. लीकर मतलब यहां पे क्या, एक तरीके से आप समझिए कि सिरप है. ऑफ विच वर्च इन जेंडर इज द फ्लोर, क्या था कि जिसको लेकर के अभी तक हमारी जो जमीन थी वो एकदम प्यासी थी. अब आप समझिए कि कितना खूबसूरत नजारा है चौसर ने जहां पर डिपिक्ट किया हुआ है कि अप्रैल कितना अच्छा महीना है. कि क्या करा वो, जो है सूखा जो मार्च का पड़ा हुआ था उसको अप्रैल ने इरेडिकेट कर दिया, खत्म कर दिया. अब क्या होंगे, नए नए कपोल जो है निकलेंगे, नए नए जो है होंगे, मतलब क्या बोल सकते हैं, अंकुर फूटेगा, फसल जो है जो अभी तक दाने पड़े हुए थे उसमें फसल जाए, पानी जाएगा और उसका अंकुर निकलेगा, सुंदर सुंदर फूल खिलेंगे. लेकिन ये अप्रैल अब वो अप्रैल नहीं रहा जो टीएस एलियट ने अपनी पोयम द वेस्टलैंड में दिखाया हुआ है. आप देख सकते हैं यहां पे क्या है, यहां पर अप्रैल को एक कॉन्ट्राडिक्टरी सिचुएशन में रखा गया है, कॉन्ट्राडिक्शन दिखाया गया है कि एक चौसर का अप्रैल का महीना था जो 1400 वाला था और आज हम 1922 में इस पोयम को पब्लिश करा रहे हैं. आज से 500 साल पहले ये हालत नहीं थी समाज की, वहां पे एवरी मैन टाइप के प्लेज हुआ करते थे जो ये दिखाते थे कि वहां पर क्या है, मोरालिटी है, नैतिकता है, अच्छाई है, गुडविल है. आज जो चीजें नहीं है. अप्रैल इज द क्रूलेस्ट मंथ, कि अप्रैल कैसा है, इट इज द क्रूलेस्ट मंथ. Right? And he has used the superlative word cruelest month, क्योंकि क्या करता है, breeding. Breeding मतलब ये ले आ रहा है. Breeding lilacs. Lilacs क्या है? Flowers. Lilacs क्या है? वो flowers हैं. Lilacs out of the dead land. Dead land means ये धरती. You have done so much exploitation to this land that this land is now dead. है नहीं कुछ जमीन में, आप आग फेंक रहे हो, आग से जला रहे हो, बॉम्बिंग हो रही है आज के समाज में, पेड़ों को आप काटते चले जा रहे हो. क्या है, ईश्वर के अस्तित्व को कहीं आप पाते हैं? आप नहीं पाते.
कह रहा देखिए ब्रीदिंग लिलाक्स आउट ऑफ द डेड लैंड अप्रैल व्हाई अप्रैल इज क्रूएलेस्ट इट इज क्रूएलेस्ट बिकॉज इट इज ट्राइंग टू ब्रिंग आउट बाहर लाने की कोशिश कर रहा है ब्रीड करने की कोशिश कर रहा है किसको लिलाक्स को आउट ऑफ द डेड लैंड मरी हुई जमीन में खत्म हो चुकी है जिसकी फर्टिलिटी ही अब नहीं है जमीन की डेथ कब होगी जब ये फर्टिलिटी इसकी खत्म हो जाएगी तब और फर्टिलिटी हमने इतना एक्सप्लॉइट किया जमीन को ईश्वर ने हमें दिया रहने के लिए चलो बट व्हाट वी आर डूइंग एक्सप्लॉइटेशन ऑफ दिस लैंड अगेन एंड अगेन सो दिस इज द सिचुएशन दैट एलियट हैज रिमार्क्ड दैट व्हाट एक्चुअली अप्रैल इज द क्रूएस्ट मंथ ब्रीडिंग लिलाक्स आउट ऑफ द डेड लैंड मिक्सिंग मेमोरी एंड डिजायर एंड व्हाट एल्स इट इज डूइंग मेमोरी मींस पास्ट And desire means future. और mix कर रहा है किसको Past से future को हमारा जो इतिहास रहा है हमारा जो भूत रहा है भूत हमारा क्या रहा है कि हम शायद अच्छे थे एक time पर लेकिन अब हमारा future कैसा है ये अब किसके हाथों में है क्या है हालात किस टाइप के लोग हैं पॉलिटिशियंस जो अपने प्रॉफिट एंड लॉस के लिए पूरी की पूरी जो ह्यूमैनिटी है उसका वो क्या कर रहे हैं सत्यानाश करने पर तुले हुए हैं मिक्सिंग मेमोरी एंड डिजायर वो क्या कर रहा है अप्रैल वो मेमोरी पास्ट और फ्यूचर को मिला रहा है स्टीरिंग और क्या कर रहा है बेचैन कर दे रहा है इट इज यू नो मेकिंग रेस्टलेस टू होम टू व्हाट स्टीरिंग डल रूट्स स्ट्रिंग डल रूट्स क्या हुआ यहां पर देखिए चौसर ने क्या लिखा हुआ है चौसर ने लिखा हुआ है कि वे दिस ठीक है क्या कर रहा है सावर्स रूट अप्रैल क्या करता वो सावर्स रूट बौछार को जड़ों में डालता है और इस तरीके से मार्च का जो ड्रॉट है वो खत्म हो जाता है लेकिन यहां पर आप देखिए क्या कर रहे हैं स्ट्रिंग डल रूट्स स्ट्रिंग डल रूट्स विद स्प्रिंग रेन राइट अप्रैल एक स्प्रिंग का महीना है अप्रैल वो महीना है जिसको लेकर के शेक्सपियर ने अपने सोनेट नंबर 116 राइट 116 में या 65th है वो सोनेट मेरे ख्याल से 65th है सिंस ब्रास नॉर अर्थ नॉर स्टोन आप देख लीजिएगा मेरे ख्याल से सोनेट नंबर 65 ही है वो शेक्सपियर का इसका नाम है सिंस ब्रास नॉर अर्थ नॉर बाउंडलेस सी नॉर स्टोन जहां पर शेक्सपियर ने प्रेस किया अप्रैल महीने को ओ हाउ सेल समर्स हनी ब्रीद होल्ड आउट अगेंस्ट द रैक फुल सीज ऑफ द बैटरिंग डेज इफ द रॉक्स सो इम्प्रेजनेबल आर नॉट सो स्टाउट हाउ सेल ड्यूटी होल्ड अप बी कि अप्रैल की समझो समर है क्योंकि इंग्लैंड में क्या होता है इंग्लैंड या अमेरिका जैसे जो देश है वहां पर अप्रैल और मई का ही महीना जहां पर बारिश नहीं होती है वहां पर क्या होता है धूप निकलती है तो लोग पिकनिक मनाते हैं उसी में ही और शेक्सपियर उसी महीने के लिए बेचैन है कि कैसे इस समर की हनी ब्रीथ को हम रोक पाएंगे जब क्या होते हैं चट्टान हट जाते हैं तो सुंदरता कैसे बची रह पाएगी वही बात यहां पर भी है कह रहा है स्ट्रिंग डल रूट्स विद स्प्रिंग रेन और क्या होता है बसंत की बारिश होती है और इससे जो डल रूट्स हैं जो ये खो चुकी हैं इस कॉन्सेप्ट को ही कि अब उसमें से कुछ अंकुरित होगा कि खत्म हो चुका है दिस होप यू नो हैज नाउ एंडेड और क्या विंटर किप्ट अस वार्म ये लाइन बहुत फेमस है विंटर किप्ट अस वार्म विंटर जो है वो हमें गर्म रख रही है हाउ विंटर किप्ट अस वार्म क्योंकि हम अब अपने घरों में कैद हैं हम निकलना ही नहीं चाहते हम क्यों मिलेंगे ठीक है हम क्यों मिलेंगे एयरटेल का कोई एडवर्टीजमेंट थोड़ी ना हो रहा है निगाहें निगाहों से मिला करके देखो नए लोगों से रिश्ता बना करके देखो आसमां सिमट जाएगा तुम्हारे आगोश में चाहत की बातें चाहत की बाहें सॉरी फैला कर दो देखो दिल की बात बता कर दो देखो अब वो दौर थोड़ी ना रहा है दिल की बात आप बताएंगे आपको मार देंगे लल्ला चुंगी पे गिरा गिरा करके मारे जाते हैं लड़के बेचारे गए और बड़ी बुरी हालत हो जाती है मतलब दिल की बातें कहना यू नो दैट्स यू नो वेरी टफ टास्क फॉर द बॉयज नाउ और गर्ल्स का तो हमेशा ही रहा है कैसे ही कर दें मतलब ये जो है ये सब चीजें हैं अब यहां पे क्या है विंटर कैप्टस वार्म विंटर कैसे उनको वार्म कर रही है विंटर उनको वार्म कर रही है क्योंकि नाउ दे आर बिजी इन सेक्सुअल एक्टिविटीज इन देयर होम इन देयर हाउसेस अब वो क्या कर रहे हैं
वो अपने घरों के अंदर सेक्सुअल एक्टिविटीज में लगे हुए हैं और इस तरीके से दे आर फीलिंग वार्म्थ. विंटर केप्ट अस वार्म और क्या कर रही है, कवरिंग, ढक रही है किसको, कवरिंग. आगे देखिए, अर्थ इन फॉरगेटफुल स्नो. जब भी क्या हुआ, सर्दी आई, उसने क्या किया, अर्थ को, पूरी पृथ्वी को एक फॉरगेटफुल स्नो, किसमें, एक फॉरगेटफुल, भुला देने वाली बर्फ में कवर कर दिया, ढक दिया. यानी कि पूरी पृथ्वी पर क्या हो गया है, बर्फ ही बर्फ जमा हो गई है. और उसके जमा होने से हम देखते हैं कि हर तरफ एक अजीब सी सिचुएशन जो है आ गई है और हर जगह हमें दिखाई पड़ता है कि सब कुछ निर्जन सा, बेजान सा पड़ा हुआ है. कवरिंग अर्थ इन फॉरगेटफुल स्नो. और जो इंसान सेक्सुअल एक्टिविटीज में, फिजिकल रिलेशनशिप में लिप्त हैं, इन्वॉल्व हैं, उनको भी लोगों ने फॉरगेटफुल कर दिया कि ठीक है, सब अपने अपने घरों में कैद हैं, कोई निकलना नहीं चाहता है. फॉरगेटफुल स्नो. और निकलेंगे भी तो डर है कहीं ऐसा ना हो कि एक बम ऊपर से चला और हम यहां से क्या हुए, निपट गए, हमारी कहानी खत्म हो गई, ऐसी हालत है. तो देखिए, कवरिंग अर्थ इन फॉरगेटफुल स्नो, फीडिंग अ लिटिल लाइफ विद ड्राई ट्यूबस. एलियट वंस अगेन हैज यूज्ड साइंटिफिक इमेजरी. व्हाट साइंटिफिक इमेजरी, क्या करिए, फीडिंग अ लिटिल लाइफ. फीडिंग मतलब गिविंग न्यूट्रिएंट्स, दे रही है क्या, पोषक तत्वों को, अ लिटिल लाइफ, अ लिटिल, द लिटिल, लिटिल आप जानते ही होंगे जिंदगी कैसी बची है, अ लिटिल, थोड़ी सी है लेकिन सफिशियंट नहीं है, जानते हैं ना, लिटिल, अ लिटिल, द लिटिल. अ लिटिल का मतलब क्या, जो है दैट इज नॉट सफिशियंट. जिंदगी कैसी है, जो है वो सफिशियंट नहीं है. और लाइफ उसको वो डिनोट कर रही है कैसे, विद ड्राइड ट्यूबर्स. अब आप समझिए, अगर बर्फ ही बर्फ हर जगह जम जाएगी क्या हो जाएगा, ये बर्फ जमी है, ठीक है, ये बर्फ जमी हुई है हर जगह, ठीक है, ये बर्फ है, ये है हालत पूरे अर्थ की, पूरे पृथ्वी की, और ये है हमारी अर्थ, ये है हमारी पृथ्वी, और ये एक कैसी पड़ी हुई है, ये एक पेशेंट के जैसे, मरीज के जैसे पड़ी हुई है. और इस तरीके का जिक्र एलियट ने अपनी पोयम द लव सॉन्ग ऑफ जे अल्फ्रेड प्रूफ्रॉक में भी किया हुआ है. लेट अस गो देन यू एंड आई व्हेन द इवनिंग इज स्प्रेड आउट अगेंस्ट द स्काई लाइक अ पेशेंट इथरीज अपॉन द टेबल. जैसे क्या हो, इवनिंग किसी मरीज की तरीके से लेटी हुई हो, समझ रहे हैं, तो ये अर्थ है. और इस पर ड्राई ट्यूबर्स, ट्यूबर्स जानते हैं ना क्या होते हैं, वही ग्लूकोज जिसे हम कहते हैं, ग्लूकोज चढ़ाया जाता है बॉटल के जरिए, ड्रिप के जरिए, तो ऐसे आए हुए हैं ये ट्यूबर्स, ठीक है, ये ट्यूबर्स ऐसे आए हुए हैं. और इसमें से पानी क्या हो रहा है, छन के आ रहा है, यानी कि जो पानी अच्छी तरीके से पहुंचना चाहिए था अर्थ तक वो नहीं आ रहा है. और हम ये अर्थ जो है वो एक पेशेंट के जैसी है, मरीज के जैसी, और ये जो ऊपर से हवाएं या जो न्यूट्रिएंट्स हैं, जो बारिश है, वो कैसे पहुंच रही है, वो पहुंच रही है एक ग्लूकोज के ड्रिप के जरिए, एक नली आई हुई है इस तरीके से. और क्या आप देखिए, यहां पे कह रहा है अ लिटिल लाइफ, थोड़ी सी बची हुई जिंदगी है, विथ ड्राई ट्यूबर्स. ट्यूबर्स हैं तो भी कैसे, वो ड्राइड हैं, वो सूखे हुए हैं अपने आप में. ड्राइड ट्यूबर्स जब खुद ही सूखे हुए हैं तो आप दूसरों को कैसे, जिसको आप जो है क्या देने की कोशिश कर रहे हैं, आप जिसको जीवन देने की कोशिश कर रहे हैं, उसको आप जीवन देने में कैसे सफल हो जाएंगे. और देखिए, अ लिटिल लाइफ विद ड्राई ट्यूबर्स, समझ रहे हैं, समर सरप्राइज्ड अस. अगली लाइन, समर सरप्राइज्ड अस. हम इतना आदी हो चुके हैं दुखों के कि कभी कभी क्या होता है, जब खुशियां आती हैं तो हम समझ ही नहीं पाते हैं कि हम क्या हो, खुशी हो या इसमें दुखी हो, बिकॉज वी नो दैट दिस टाइम विल ऑल्सो पास सून. खुशियां रास नहीं आती हैं, लगभग लोगों को नहीं रास आती हैं. और कोरिक फोर्सेस, हार्डी बताता रहा हमेशा डिनास्ट में अपने, क्या होता है कोरिक फोर्सेस हमेशा क्या होती है, वो नगर जो है निगाहें जमाए बैठी रहती हैं,
इंसान की खुशियां बहुत देर तक ठीक है वो टिकती नहीं है, और क्या होता है वहां पर एक टाइम आता है कि ये सब चीजें खत्म हो जाती हैं, और यही हालत यहां पर भी है। यहां पर क्या हो रहा है देखिए, समर सरप्राइज अस, हालात ऐसे हो गए हैं कि समर जो गर्मी है वो सरप्राइज अस, हमें आश्चर्यचकित कर दे रही है, सरप्राइज अस, वो हमें सरप्राइज कर रही है, बिकॉज वी कांट इमेजिन दैट दिस इज गुड फॉर अस, वी नो वी हैव बिकम हैबिचुअल इन लिविंग आवर होम्स इन विंटर एंड व्हेनेवर वी सी द सन ऑफ समर कमिंग ओवर अस देन वी बिकम सरप्राइज एट हाउ इट कुड बी पॉसिबल, कि कैसे संभव हो सकता है ये, तो वी कुड नॉट, वी डिडंट इमेजिन इट, हमने तो इसकी परिकल्पना भी नहीं की थी कि ऐसा भी होगा, इंसान खुश रह सकता है, ऐसा हो ही नहीं सकता है। समर सरप्राइज अस, समर का इंडिकेशन यहां पे खुशियों से भी है, ठीक है, हैप्पीनेस से भी है, क्या कर रहा है समर सरप्राइज अस, समर सरप्राइज अस कमिंग ओवर द स्टैनबर्ग सी, कहां पर स्टैनबर्ग सी, और ये क्या है, ये है एक लेक, अ लेक नियर म्यूनिक, म्यूनिक जर्मनी का एक शहर है, म्यूनिक इन जर्मनी। टारेसियस महोदय चलते चलते पहुंच गए कहां पर, जर्मनी में, टारेसियस हर जगह पहुंचेंगे, अब उनके पहुंच गए कहां पर, वो जर्मनी में, कि समर सरप्राइज इज कमिंग ओवर द स्टैनबर्ग सी, ठीक है, कहां पर आते हुए, कमिंग ओवर किसके ऊपर, अ लेक नियर म्यूनिक इन जर्मनी, जर्मनी के म्यूनिक शहर में एक झील है, ठीक है, वहां पर बता रहे हैं समर सरप्राइज अस, समर हमें सरप्राइज कर रही है, कमिंग ओवर द स्टैनबर्ग सी विथ अ शावर ऑफ रेन, और क्या हुआ, विद अ शावर ऑफ रेन, बारिश की बौछार हुई, वी स्टॉप्ड इन द कॉलोनेड, कॉलोनेड क्या है, शेड ऑफ ट्रीज, शेड ऑफ ट्रीज, कॉलोनेड का मतलब क्या हुआ, शेड ऑफ ट्रीज, एंड वेंट ऑन इन सनलाइट इनटू द हॉफ गार्डन, एंड वेंट इनटू द सनलाइट इनटू द हॉफ गार्डन, और ये क्या है, एक पब्लिक पार्क, अ पब्लिक पार्क इन म्यूनिक। सो व्हाट इज द सिचुएशन हियर, सिचुएशन इज हियर दैट एलियट हैज प्रेजेंटेड अ गर्ल विद टारेसियस, सी मे बी द बिलवेड ऑफ टारेसियस, वो टारेसियस की बिलवेड हो सकती है, सी मे बी अ मॉडर्निस्टिक गर्ल, ठीक है, वो एक मॉडर्निस्ट लड़की हो सकती है, साहब कि विद द सार ऑफ रेन, बारिश की बौछार हुई, वी स्टॉप्ड इन द कॉलोनेट, हम कॉलोनेट में गए, पहले बारिश का एंजॉय किया जाता था, बारिश होती लोग भीगते थे, खुश होते थे कि बारिश हो रही, चलो बाहर निकलते हैं, भीग करके आते हैं, अब क्या है, छिप करके बैठते हैं। टारिसे साहब एक लड़की के साथ में टहल रहे हैं, और वो जो लड़की है वो बता रही है, साथ में है वो, देखिए टारिसे बता रहे हैं, विद सार ऑफ रेन, बारिश की बौछार हुई, वी स्टॉप्ड इन द कॉलोनेट, और हम कॉलोनेट कहां पर, पेड़ की छाया में जाकर के रुक गए, हम भीगे नहीं, हम क्यों भीगेंगे, हो सकता है बीमार हो जाए, वायरल फीवर आ जाएगा, बहुत पैसा लेगा डॉक्टर, ठीक है, एंड वेंट ऑन इन सनलाइट, और कहां पर चले गए, जहां पर सूरज की रोशनी है, इन टू द हॉफ गार्डन, हॉफ गार्डन क्या है, एक पब्लिक पार्क है, कहां पर, म्यूनिक शहर में, और हम उस पार्क में चले गए, ठीक है, कंपनी गार्डन में भी गए हो सकते हैं, एंड ड्रैंक कॉफी, और वहां पर क्या किया, कॉफी पिया, एंड टॉक्ड फॉर एन आवर, एक घंटे तक बातचीत की, बिन गर कीन रशियन, बिन गर कीन रशियन, ठीक है, एस लिटुअल एक ड्यूचेस, ठीक है, अब द रेक ऑफ ड्यूचेस लैंड, अगर आपको एक पोयम याद हो, किसकी पोयम है, आप बताएंगे, द रेक ऑफ ड्यूटेस लैंड, ये आपके लिए एक टास्क है, आप बताएंगे कि ये किसकी पोयम है, कमेंट बॉक्स में आप आंसर देंगे, द रेक ऑफ ड्यूटेस लैंड। अब यहां पे क्या है कि ये जो लाइन है वो मैरी बोलती हैं, मैरी हैं, एक आगे मिल जाएंगे भी, मैरी एलियट शायद बिलवेड हैं, मैरी कहती हैं, मैरी क्या कहती हैं, सी डज नॉट नो रशियन, सी डज नॉट नो
रशियन, वो रशियन नहीं जानती हैं, राइट? सी डज नॉट रशियन, सी कम्स फ्रॉम लिथुआनिया, सी कम्स फ्रॉम, मैं यहां पर लिख रहा हूं, ध्यान दीजिएगा, लिथुआनिया, वो कहां से आती हैं? लिथुआनिया से, ठीक है? सी इज अ जर्मन, सी इज अ जर्मन, बता रहे हैं क्या कि सी डज नॉट नो रशियन एट ऑल, ठीक है? सी डज नॉट नो रशियन एट ऑल, वो रशियन बिल्कुल नहीं जानती हैं। सी कम्स फ्रॉम लिथुआनिया, वो कहां से आती हैं? लिथुआनिया से, और सी इज अ जर्मन। मैरी टारेसियस से ये बताती हैं कि उन्हें बिल्कुल भी रशियन नहीं आती है, और क्या है, वो एक लिथुआनिया से आती हुई लड़की है और एक जर्मन है। द गर्ल हियर यू नो अफर्मिंग हिज हर सॉरी हर ओन नेशनैलिटी, वो अपनी नेशनैलिटी को अफर्म कर रही है एलियट सॉरी टारेसियस से कि वो कौन है। प्यार रिलेशनशिप का मतलब यहां पे क्या है, एक इंसान होना दूसरे इंसान का होना जरूरी नहीं है, बट नाउ इट रिक्वायर्स मच मोर अदर थिंग्स दैट हु यू आर, व्हाट इज योर कास्ट, व्हाट इज योर रिलीजन, व्हाट इज योर यू नो इकोनॉमिक स्टेटस, सब चीजें मैटर कर रही हैं। तो वो बता रही है कि मैं क्या हूं, मैं रशियन बिल्कुल नहीं जानती हूं, मैं लिथुआनिया से आती हूं और मैं एक जर्मन हूं। सो हियर सी इज अफर्मिंग हिज ओन सॉरी हर ओन इंडिविजुअलिटी दैट हु एक्चुअली सी इज एंड हाउ टारेसियस हैज टू बी इफ ही इज इन लव विद दैट गर्ल, मीन्स दिस रिलेशनशिप मस्ट बी रेसिप्रोकल, यानी कि आप तभी प्यार कर सकते हैं जब आपकी जो सिचुएशन है और इनकी जो सिचुएशन है वो क्या होगी, सेम होगी, नहीं तो प्यार ये हो नहीं सकता। ये बातें पहले की होती थी कि हाँ प्यार के अफसाने वहां पे हेवन में लिखे जाते हैं, ये कुछ नहीं लिखा जाता, ठीक है? ये सब सारी बातें ऐसी ही हैं, हो सकता है सही भी हो, मुझे क्या पता, मैं बहुत ज्यादा अनुभव नहीं हूं इस मामले में। तो क्या हुआ है कि यहां बता रहे हैं कि वो एक लड़की कैसी है, वो एक रशियन नहीं है, और एक कारण और भी हो सकता उसे ये बताने का कि उस समय क्या हुआ था, एक वॉर हुआ था, एक युद्ध हुआ था, और उस युद्ध में ठीक है क्या हुआ था कि जर्मनी को हराया गया था, फर्स्ट वर्ल्ड वॉर की बात है कि जर्मनी को जो है वो हराया गया था, और उस समय यही बता रही हो कि मैं वहां से आती हूं। तुम इस चीज को समझ लो, मेरी सर्कमस्टेंसेस को समझ लो कि तुम मेरे साथ रह पाओगे कि नहीं रह पाओगे, बाद में तुम्हें कोई ऐसा डिसीजन ना लेना पड़े जिससे मेरे ऊपर प्रभाव पड़े, ठीक है? आगे देखिए, एंड व्हेन वी वर चिल्ड्रन एंड द गर्ल इज नाउ नरेटिंग अदर थिंग्स, कि जब हम बच्चे थे, ठीक है, जब हम क्या थे, बच्चे थे, स्टेइंग एट द आर्क ड्यूक्स, आर्क ड्यूक्स मतलब आर्क ड्यूक्स हाउस, और वो जिक्र कर रही है रुडोल्फ का, किसका, रुडोल्फ, ठीक है, प्रिंस ऑफ ऑस्ट्रिया, प्रिंस ऑफ ऑस्ट्रिया, ठीक है, किसका जिक्र कर रही है, रुडोल्फ का, कि जब हम बच्चे थे, व्हेन वी वर चिल्ड्रन स्टेइंग एट द आर्क ड्यूक्स, कहां रुके हुए थे, आर्क ड्यूक के घर पर, और आर्क ड्यूक कौन है, रुडोल्फ अ प्रिंस ऑफ ऑस्ट्रिया। तो क्या हुआ, माई कजिन्स, मेरा भाई, ही टुक मी आउट ऑन अ स्लेड, स्लेड इज एक्चुअली अ व्हीकल, ठीक है? तो मेरा जो कजिन है उसने मुझे क्या किया, वो एक व्हीकल पे ले गया, एंड आई वॉज फ्राइटेंड, और मैं डरी हुई थी, आई वॉज फ्राइटेंड टू गो विद हर, ठीक है, गो विद हिम, यानी मैं उसके साथ जाने में असहज महसूस कर रही थी, मुझे कंफर्टेबल बिल्कुल नहीं फील हो रहा था कि मैं उसके साथ में जाऊं, बिकॉज यू नो देयर इज नो ट्रस्ट लेफ्ट बिटवीन द रिलेशनशिप्स, लड़की है वो ट्रस्ट नहीं कर पा रही है, यकीन नहीं कर पा रही है कि whether she will be safe or not, ये हालत है, पहले के जो भरोसे थे कि हम भाई हैं इस तरीके से हैं, वो सब चीजें अब नहीं रह गई हैं, अब क्या है, she was frightened, वो डरी हुई थी, and she you know had no any choice to reject that proposal that she did not want to go, but her cousin took her forcefully, वो उसको forcefully लेकर के जाता है मैरी को,
कहता है देखिए, ही सेड, उसने कहा, मैरी, लड़की का नाम क्या है, मैरी, मैरी होल्ड ऑन टाइट, मैरी होल्ड ऑन टाइट, एंड दिस सिचुएशन अकर्ड विद टेस, टेस, टेस ऑफ द डियरबिल्स बाई थॉमस हार्डी. What happened there? That Alec the Arbor Bills took Tess with her, with him, and he raped that innocent girl. उसने उस मासूम सी लड़की का रेप किया. और यही हालत यहां पर भी शायद मैरी को लग रहा है. मैरी होल्ड ऑन टाइट एंड डाउन वी वेंट. अब हम नीचे जा रहे हैं पहाड़ों से. डाउन वी वेंट इन द माउंटेन्स, पहाड़ों में नीचे. देयर यू विल फील फ्री, वहां तुम आजाद रहोगी. देयर यू विल फील फ्री. लेकिन ये फ्रीडम है किस चीज की? वॉट काइंड ऑफ फ्रीडम यू आर गिविंग टू हर एंड वॉट यू आर गोइंग टू डू विद दैट फ्रीडम. आप उस आजादी का क्या करेंगे? राइट, सी सी सेइंग दैट ही सेड देयर यू विल फील फ्री, और तुम वहां पर आजाद महसूस करोगी. आजाद महसूस करने का मतलब क्या? कि जो सोसाइटी के जो नॉर्म्स हैं, जिनसे इंसान आज तक अच्छा बना रहा, जिसने इंसान की इनोसेंस को बचाए रखा, जिसने ये बताया कि बगैर शादी के किसी भी तरीके के फिजिकल रिलेशनशिप एस्टेब्लिश करना पाप है. अगर किसी लड़की को उसमें कंसेंट नहीं है तो दैट इज अ कर्स इफ यू आर डूइंग दैट. बट व्हाट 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 ही इज ट्राइंग टू डू, ही इज सेइंग दैट देयर यू विल फील फ्री. तुम वहां पर आजाद महसूस करेगी, ध्यान कोई नहीं होगा वहां पर जो तुम्हें कुछ बोल सके या कोई देख सके इस चीज को. There you will feel free. And now again she's telling, I read much of the night and go south in the winter. Mary खुद भी क्या हो गई है, वो खुद एक modern girl हो चुकी है. कह रही much of the night, मैं अब रात में बहुत पढ़ती हूँ. And go south in the winter. और जब क्या होता है, सर्दियां ज्यादा हो जाती हैं, तो मैं south में जाती हूँ इस time को spend करने के लिए. ये है जो है किसकी हालत, मैरी की. समझ रहे हैं? अब ये जो है, यहां पर एक सीन एंड होता है टारेसियस का, किसके साथ में? मैरी के साथ में. आगे बढ़ते हैं. व्हाट आर द रूट्स दैट क्लच नाउ टारेसियस फाइंड्स अनदर ऑब्जेक्टिव कोरिलेटिव ऑफ हिज माइंड एंड ही सेइंग दैट देयर आर सम प्लांट्स विच आर ग्रोइंग, दैट आर ग्रोइंग, जो क्या हो रहे हैं, बढ़ रहे हैं, उग रहे हैं. और उनको देख के कहता है, व्हाट आर द रूट्स दैट क्लच, ये कौन सी जड़ें हैं भाई जो अभी तक जिंदा हैं. क्लच मींस पकड़ना, कैच, जो अभी तक क्या हैं, अलाइव हैं. व्हाट आर द रूट्स दैट क्लच, ठीक है, कौन सी जड़ें हैं जो अभी क्या हैं, क्लच यानी कि पकड़ी हुई हैं अपनी जमीन को, जिंदा हैं. व्हाट ब्रांचेस ग्रो, कौन सी शाखाएं हैं जो ग्रो कर रही हैं. भाई ये कैसा हो सकता है, ये तो इम्पॉसिबल सी चीजें हैं इस मॉडर्न वेस्टलैंड में. इस वेस्टलैंड में तो सब चीजें पॉसिबल ही नहीं है. व्हाट रूट्स, व्हाट आर द रूट्स दैट क्लच, व्हाट ब्रांचेस ग्रो आउट ऑफ दिस स्टोनी रबिस. कहता है वो कि ये जो पत्थर की चीजें घटिया वाली हैं, स्टोनी रबिस, हर जगह खंडहर है, हर जगह तबाही है, हर जगह विनाश है, वहां पर ये चीजें पॉसिबल ही नहीं है. क्या है यहां पे? कह रहा है व्हाट ब्रांचेस ग्रो आउट ऑफ दिस स्टोनी रबिस, इस पत्थर सी रबिसी जगह पर क्या हो रहा है वहां पर? सन ऑफ मैन, सन ऑफ मैन कौन था? जीसस क्राइस्ट. सन ऑफ मैन इज जीसस क्राइस्ट. क्या सन ऑफ मैन है? जीसस क्राइस्ट है, यानी ईश्वर को हम देख रहे हैं इसमें. यू कैन नॉट सो, यू कैन नॉट से, आप नहीं कह सकते हैं कि वो कौन है, वो सन ऑफ मैन है वहां पर. यू कैन नॉट से और गेस, ना तो आप कल्पना कर सकते हैं, ना तो आप कल्पना ही कर सकते हैं. फॉर यू नो ओनली, क्योंकि आप जानते हैं किस चीज को. फॉर का मतलब यहां क्या है? बिकॉज, बिकॉज यू नो ओनली, क्योंकि आप जानते हैं केवल क्या? अ हीप ऑफ ब्रोकन इमेजेस. द सिचुएशन ऑफ वेस्टलैंडर्स हैज बिकम सो वर्स्ट, राइट, दैट दे जस्ट नो द हीप ऑफ ब्रोकन इमेजेस. सब टूटा फूटा खंडहर है, इतना ज्यादा तबाही हुई, इतना ज्यादा त्रासदी हुई है कि अब हमारे पास अ हीप ऑफ ब्रोकन इमेजेस जैसी हालतें हैं. बस अ हीप ऑफ ब्रोकन इमेजेस, टूटी फूटी चीजें. यहां पर शाखा कैसे हो सकती है?
पेड़ कैसे हो सकता है, ये तो हो ही नहीं सकता। A heap of broken images where the sun beats, जहां पर सूरज इतना तेजी से चमकता है कि इंसान का जीना दूभर हो जाता है। Where the sun beats, क्योंकि पेड़ तो है नहीं ना, पेड़ खत्म कर दिया हमने, इतने ज्यादा बॉम्बिंग की, इतने ज्यादा मारा है सब चीजों को कि पेड़ सब ठूंठ हो गए हैं। Where the sun beats, और सूरज की रोशनी वहां पर एकदम तेजी से पड़ती है। Where the sun beats and the dead trees grips no shelter, बहुत बड़ी लाइनें हैं। Dead tree भर गए हैं, जल चुके हैं सारे पेड़, खत्म हो गए हैं। Dead tree give no shelter, उनमें आपको कोई भी छाया नहीं मिलने वाली है। Dead tree give no shelter, there you are not going to get any kind of shelter because there are no leaves, पत्तियां ही नहीं है, ठूंठ से पड़े हुए हैं सब। Dead tree give no shelter, the cricket no relief, cricket means झिंगुर। अगर आप कभी गांव में जाइए तो आप देखेंगे कि आप घर से थोड़ा सा बाहर निकलिए, थोड़ा सा झाड़ी मिली आपको या पेड़ मिलेगा तो झिंगुर की आवाज इतनी तेजी से आती है। और यही इमेजिनेशन कर रहे थे कौन, हार्डी साहब। आई विल अराइज एंड गो नाउ, फेमस पोयम कौन सी है आप बताएंगे। आई विल अराइज एंड गो नाउ, कहां जाने की बात कर रहे हैं, कौन सी पोयम है, आपके लिए एक ठीक है होमवर्क है, उसको आप बताएंगे। द क्रिकेट नो रिलीफ, और जो क्रिकेट है उसे कोई भी रिलीफ, कोई भी वहां पर राहत नहीं मिल रही है। क्रिकेट नो रिलीफ यानी कि अब ऐसी जगह ही नहीं है जहां पर झिंगुर नाम का प्राणी आपको ये सुकून दिला सके, महसूस करा सके कि सब कुछ अच्छा है, मजा माछे नहीं है अब। द क्रिकेट नो रिलीफ, क्रिकेट बचा ही नहीं, कहां बैठेगा झिंगुर, मरा हुआ है पेड़ भी, मरी हुई है साइज जो है, जितना भी वेजिटेशन वहां पर सब खत्म है। एंड द ड्राई स्टोन नो साउंड ऑफ वाटर, यह लघु सरिता का जल कितना शीतल कितना चंचल। पहले बातें होती थी और क्या होता था, पत्थरों के पास से पानी बहा करता था, नदियां निकलती थी। रोथा नदी की बात करता है ना कौन, मैथ्यू अर्नल्ड मेमोरियल वर्सेस में, कि तुम वहां पर जो क्या है टूम्ब है वर्ड्सवर्थ की, उसको हमेशा हरा भरा रखना वहां की घास को, कितना प्यारा लगता था जब पानी बहता था, नदियां थी। अब क्या है, सब खत्म हो चुका है। कह रहा है एंड द ड्राई स्टोन नो साउंड ऑफ वाटर, और सूखे जो है पत्थरों में कोई भी पानी की कलकल की आवाज नहीं रह रही, सब कुछ खत्म हो चुका है। ड्राई स्टोन नो साउंड ऑफ वाटर, Only there is shadow under this red rock. Red rock इसको दिखाता है, red denote करता है Christianity को। Churches को आप देखेंगे, church जो है वो किस उसमें बनी रहती हैं, वो बनी होती हैं red rock में। कह रहा there is shadow under this red rock, छाया अगर कहीं बची हुई है, पेड़ में नहीं है, कहीं भी नहीं है बिल्कुल भी, अगर छाया कहीं पर है तो इस रेड रॉक में। ये एक यूनिवर्सल अपील है, क्या है, एक यूनिवर्सल अपील, एक सार्वभौमिक अपील है, प्रार्थना है लोगों से कि क्या है, देयर इज शैडो अंडर दिस रॉक, अगर कहीं छाया है तो बस इस रेड रॉक में। इसलिए वो यूनिवर्सल अपील कर रहा है आपसे, एक सार्वभौमिक प्रार्थना, कम इन अंडर द शैडो ऑफ दिस रेड रॉक, अगर इंसानों, इफ ह्यूमन बींग वांट्स टू सेव इट्स एग्जिस्टेंस, इफ ह्यूमन बींग्स वांट टू सेव देयर एग्जिस्टेंस, देन देयर इज वन ऑप्शन, देयर इज वन अल्टरनेटिव, देयर जस्ट वन अल्टरनेटिव लेफ्ट टू देम, एंड व्हाट एक्चुअली इट इज द रेड रॉक। रेड रॉक मीन्स रिलीजन, ओनली धर्मा कैन सेव ह्यूमन बींग्स फ्रॉम सच काइंड ऑफ एट्रोसिटीज, फ्रॉम सच काइंड ऑफ इविल्स, इन बुराइयों से केवल क्या हो सकता है, धर्म ही हम सबको बचा सकता है। इसलिए एलियट की अपील है, ये क्या है, ये एलियट की खुद की अपील है कि कम इन अंडर द शैडो ऑफ दिस रेड रॉक, आ जाओ सब कोई, अभी भी समय है, चलते हैं ईश्वर की सत्ता में और अपने आप को बताते हैं कि हम तुम्हारे आपके सच्चे सेवक हैं और हमें यकीन है आपकी सत्ता में कि आप इंसानों के पतन से उनको बचा लेंगे। इस मॉडर्न वेस्टलैंड को, इस वेस्टलैंड को आप फिर से खत्म कर सकते हैं, बस एक ही ऑप्शन लेफ्ट पर है, क्योंकि एलियट खुद ही वॉज सीक्रेटली कन्वर्टेड टू एंग्लो कैथोलिसिज्म। आई हैव टोल्ड यू इन माई प्रीवियस क्लास,
कि वो गुपचुप तरीके से एंग्लो कैथोलिसिज्म में कन्वर्ट हो गए एंड प्रोक्लेम्ड दैट ही इज एंग्लो कैथोलिक इन रिलीजन, रॉयलिस्ट इन पॉलिटिक्स एंड क्लासिसिस्ट इन लिटरेचर, कि धर्म ही है जो इंसानों को बचा सकता है. कहते हैं कम इन अंडर द शैडो ऑफ दिस रॉक, आइए इसकी छाया में. किसकी छाया में? शैडो ऑफ दिस रॉक, ये जो रेड रॉक है जो सिंबलाइज कर रही है ईश्वर को, इसकी छाया में हम सब चले आते हैं. यही हमें सिर्फ बचा सकती है बस. ठीक है, तो आज की अपनी इस क्लास को एंड करते हैं. कल मैं फिर से यहां से शुरू करूंगा, इतना सफिशियंट है आज के लिए. तो ये वीडियो कैसी लगी, आपको समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है, ये आप अपने कमेंट बॉक्स के जरिए हमें जरूर बताइएगा. थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग, सी यू टुमारो, हैव अ गुड डे.